चलो जी बनाते हैं आज टेस्टी क्रिस्पी मसाला पोटैटो फिंगर्स। जिसके लिए मैंने पोटैटोज़ को अच्छी तरह से मैश कर लिया। उसमें डाल दिया कॉर्नफ्लावर, उसमें डाला हरा धनिया, फिर मैंने डाले इसमें मसाले, नमक, हल्दी, कश्मीरी लाल मिर्च और धनिया पाउडर और इसमें गरम मसाला। और उसके बाद मैंने इसको ज़िप लॉक बैग में डाल के इसको अच्छी तरह से फैला लिया। उसके बाद इसको आधे घंटे के लिए मैंने फ्रिज में रख दिया। उसके बाद इसको फिंगर्स की शेप में कट कर लिया और उसको एयर फ्रायर में रख के कुक कर लिया और हमारी टेस्टी मसाला पोटैटो फिंगर्स रेडी।